और बच्चे तो उठ पे बह गए। हाँ जी देख लिया मैं तो इन्हों ला सुधरा नहीं माहम से है की होया बच्चे की तो मैं खबर देनी सी लोगों है माहम बच्चे की तो पैदाइश की खबर देनी ही बच्चा आ गया साढ़े अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली है। आप कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और अल्लाह के करम से हम भी ठीक ठाक हैं। तो आप जो यहाँ रहें खुश रहें आबाद रहें। तो आज की हमारी वीडियो शुरू हो गई है। इधर देखिए आज हम ये पैरेट हमने रखे हुए हैं तो इसके घर की हमने इनके घर की सफाई करनी है। इनके घोंसले वगैरह गंदे हो गए हैं तो वो आपसे शेयर करेंगे। तो आज हमारी रूटीन यही है कि आज हम इसका ये पिंजरा वगैरह जो है घोंसले हैं ये वो घर हैं छोटे छोटे बने हुए वो सारे हम आपको सफाई करके इसकी ना तो सारी दिखाएंगे। तो ये आपको दिखा रहे हैं। देखो ये इन्होंने दिए हैं अंडे। पहले दिए थे 4-5 अंडे थे तो फिर काफ़ी दिनों के बाद एक बेबी आया है हमारे घर। देखो तो आपको दिखा रहे हैं अभी अंडे इनके हैं 3-4 पड़े हुए। तो बड़ी इनकी माशाल्लाह रौनक हमारे घर में लगी हुई है। तो बड़ी मज़ेदार सी इनकी ये आवाज़ें सुबह सुबह आती हैं। जब हम छोटे छोटे होते थे तो बाहर गांव में न दरख्त होते थे तो उन पे चिड़िया ये सारे बैठती थी तो इस तरह आवाज़ें इनकी आती थी तो बड़ी प्यारी सी लगती थी इनकी आवाज़ें। तो वही ये सुबह सुबह इनकी आवाज़ें आती हैं तो लगता है कि जैसे हम पिछली ज़िंदगी में बैठे हुए हैं वही दरख्तों के नीचे फिर इनकी आवाज़ें आ रही हैं। तो बड़ा ही शोर करते हैं तो रौनक भी घर में लगी होती है। तो ये देखें सारे बच्चे बड़े खुश होते हैं इनको देख के। तो वैसे भी घर में बड़ी रौनक लगी होती है इनकी। तो आज हम इनकी ना ये पिंजरे वगैरह की सफाई करेंगे तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। वैसे तो हम हर रोज़ इनकी सफाई नीचे से ना सारा मैट बदलते हैं तो वॉश भी करते हैं। तो प्रॉपर जो इनकी क्लीनिंग है ना वो हम करेंगे तो वो आपसे हम शेयर करेंगे। तो आज की हमारी वीडियो आपको आई पसंद तो लाइक और शेयर कर देना है। तो जो चैनल पे मेरे बहन भाई नए हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल का बटन प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो जो है ना वो बार वक्त मिल सके आपको। तो जनाब मेरी वीडियो को ना फुल वॉच किया करें। मैं सबकी वीडियो फुल वॉच करती हूँ तो आप भी मेरी वीडियो ना फुल वॉच किया करें। तो ये देखें कैसी मौज मस्ती में लगे हुए हैं। तो बच्चे भी हमारे ये देख रहे हैं। तो अब हम ये ना इनकी जो रस्सियाँ बांधी हुई हैं तो ये गिरा खोल के ना तो इनकी ये घोंसले वगैरह सारे ना बाहर निकाल लेंगे। तो ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि इनका बेबी इसके नीचे बैठा हुआ है। तो वो मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कि ये ऊपर से ज़रा आगे पीछे हो तो फिर इसको आपको मैं दिखाऊंगी। ये देखें कितने मस्त हो के तो अपने बेबी को ले के ना संभाल के बैठे हुए हैं। जो माँ होती है ना माँ तो इसी तरह अपने बच्चों को संभाल के बैठती है चाहे जानवर हो चाहे माँ हो। तो ये देखें बड़ी रौनक वगैरह लगाते हैं ये। जब सारे बातें करते हैं ना तो ये भी आपस में इतनी ज़ोर ज़ोर से बातें करते हैं। तो जब हम चुप हो जाते हैं तो ये भी चुप हो जाते हैं। तो जब हम बातें करते हैं तो ये भी ज़ोर ज़ोर से करना शुरू हो जाते हैं। तो ये देखो मैं आपको दिखा रही हूँ इसके ना इसने कितने अंडे दिए हैं। दूसरी जो जाएंगे हमारी पैरों है ना उसने देखो ये अंडे मैं आपको दिखा रही हूँ। इतने छोटे छोटे से अंडे हैं तो इतना बड़े जो पैरट हैं ना उन्होंने इतना मोटा बेबी हुआ है। देखो वो भी मैं आपको दिखाती हूँ आपको बेबी भी दिखाती हूँ। तो वैसे ये काटते भी बहुत हैं। जब भी उंगली अंदर करें ना जंगले के अंदर तो बड़ी ज़ोर से काटते हैं। मुझे तो एक दिन इतनी ज़ोर से लगाना उस दिन से मैंने तो उनको हाथ ही नहीं लगाया।
ये देखिए चलो शर्मा, हम जब इसको पीछे करो ना तो उसको बाहर निकालो, इसकी ऐसे रहने दो ना, इसको बाहर निकालो, ये मटके इसके बाहर निकालो। मटके नहीं अब मैं ये ना इसको इसका दरवाज़ा खोलूँगी और एक एक इसको ना इसका ना एक एक ये जो है ना वो बाहर निकाल के ना, ये जिन इनके जो घोंसले बने हुए हैं, जो बेडरूम है जिनके, तो एक एक बाहर निकाल कर ना तो उसको मैं सर्फ के साथ ना वॉश करके लाऊंगी अच्छी तरह, फिर खुशक करके, तो फिर इसके अंदर हम ना ये इनके दोबारा बेबी और अंडे जो है ना वो दोबारा रखेंगे। तो ये देखें जी, एक को हमने बाहर निकाल लिया एक एक करके, तो हम इसको बाहर निकाल के ना बड़ी पहले एक बेबी था, अब 3 हो गए हैं। मम्मी डाल दी आती है 5-6 अंडे थे तो 3 बेबी हो गए हैं, तो एक अंडा ये अंदर पड़ा हुआ है ना, ये हमने तोड़ा था तो ये तो ख़राब था। अब हम इस सब इनको बाहर रख के ना तब इनको वॉश करके तो फिर दोबारा से हम इसको ना इनको इनके अंदर देखो इतनी प्यारी है। ये अभी बहुत छोटे हैं, देखो ना इसके पर वगैरह भी नहीं निकले हुए हैं, तो वैसे अलग कलर के हैं, वो देखो ना ग्रीन कलर का है। तो ये अभी सबसे छोटा है, अभी से तो अभी से सही तरह से बैठा भी नहीं जा रहा। तो बच्चों की देखें कैसे मौज लगी हुई है। हाँ देखो जो नहीं सही बने जड़े जी बाहर चलने अहमद उसकी आंखें देखो कैसी रेड, कहेगा तो नहीं कुछ। हाँ जी नहीं चुंगी ले मार दिया यार वो बोल के वीडियो बना ओए देख चला दिया, देख चला आंटी क्या आंटी क्या पुणे अच्छी पानी ये देखो वो वीडियो बना खलोंदा ही नहीं पे अम्मी वाले छोटे ने। ये देखो ये हमारी से देखो, ये सारे देखो ओ इधर वेरे नु कुड़ा पिंडा नहीं पड़दा इसके पंख देखो ऐसा ही हो गया ना हुन ओदे पंख सही ने न्यू पैर दे तो आहो इनकी आंखें रेड ए चिट्टे दो ए दो एक नस्ल उनकी आंखें देख रही हो रेड ये दोनों वो ट्विंस है। चलो अब ये जो हां ट्विंस है ये सही है साफ करने लगी हैं ये ट्विंस होते तो उसके भी पाड़े इतने मार रहे हैं मैं वो मर गया हां ले जा तू नहीं तो माता कुछ जैसे बन गया ओए अम्मी वो गान छोटे ये जी मटके को हमने साफ़ कर लिया है, ये देखो वॉश करके, तो हमने इस तरह इसको खुशक कर दिया है। तो खुशक करने के बाद फिर हम जो इसके अंडे बाहर निकाले थे वो एक रुई थोड़ी सी ले के ना तो उसके अंदर हम रख देंगे। तो फिर इनको ना ये देखें ये थोड़ी सी रुई ली है हमने, तो उसके अंदर अंडे लपेट के ना ऐसे तो हमने इसको रख दिए हैं, तो दोबारा इसके ऊपर बैठा देंगे। ये देखें अगर चूजे निकलने हुए ना तो निकलेंगे, वरना ख़राब हुए तो बाहर फेंक देंगे। तो ये देखो इस तरह सारी मटकियाँ हम ना साफ़ कर करके तो इसके अंदर रखेंगे। तो ये देखें ना हम इसी तरह एक एक निकाल के ना साफ़ कर करके तो इसको इनके अंदर रखते जाएंगे, फिर दूसरा निकाल लेंगे क्योंकि एग अभी इनके अंदर हैं। तो इसको ज़रा हमने ये वाइट सी रुई रख के ना तो इसको एग अंदर रख दिए हमने। अगर निकालने हुए ना तो बेबी और निकलने हुए तो फिर ये निकाल लेंगे। ये सारे हमने बर्तन इसी तरह हमने साफ़ कर लिए इनके, ये जो घोंसले थे साफ़ करके हमने सर्फ़ के साथ साफ़ करके खुशक करके तो दोबारा से हमने इसके अंदर रख दिए हैं। अगर जानवर रखे हों कोई भी चीज़ रखी हो ना तो फिर उसकी सफाई का ख्याल रखना चाहिए। तो ये देखें ना झोंपड़ियाँ जो उनकी ये घोंसले बने थे ना ये भी सारे हमने सर्फ़ के साथ धो के तो इनको
खुशक करके तो रखी हैं, तो थोड़ी देर में इसके अंदर हम रखेंगे। तो इंशाअल्लाह ताला कल फिर मिलेंगे किसी हम वीडियो के साथ या व्लॉग के साथ। कल तक के लिए हमें दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।